हेलो फ्रेंड्स, आज कुक विद शालू में मैं शेयर कर रही हूँ कैसे भी खांसी से बचने का घरेलू उपाय। तो चलिए 9 से 10 लौंग, 9 से 10 काली मिर्च और थोड़ी सी दालचीनी को तवे पर करते हैं एक ड्राई रोस्ट। जी हाँ, ड्राई रोस्ट करेंगे हल्की सी खुशबू आने तक और इसको मिक्सर में हमें अच्छे से पाउडर बना लेना है। और अब इसी गर्म तवे पे हम डालेंगे अदरक को छीलकर 2 से 4 टुकड़े और इसको भी हल्का सा सेक कर इसको कद्दूकस करके इसका रस निकाल लेंगे। तो जी हाँ, ये है मिक्सचर हमारा और ये है अदरक का रस। दोनों को मिलाते हैं थोड़ा थोड़ा और अब इसमें हम मिलाएंगे चुटकी भर हल्दी और चुटकी भर सेंधा नमक। जी हाँ, इसके बाद हम इसमें मिलाएंगे शहद, 1 चम्मच शहद पूरा। और अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और दिन में 2 से 3 बार लीजिए। कैसी भी खांसी, सर्दी, जुकाम, छुटकारा पाइए।